हेलो दोस्तों, आज हम बनाएंगे गुड़ की चाय। गुड़ की चाय बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। ये सर्दी जुकाम खांसी से बचा कर रखती है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी लगती है। लेकिन इसका बनाने का झंझट यही होता है कि ज़्यादातर फट जाती है। लेकिन मैं इसकी कुछ खास टिप्स और ट्रिक्स आपके साथ शेयर करूँगी, जिससे आपकी चाय कभी भी नहीं फटेगी और बिल्कुल परफेक्ट बनकर तैयार होगी। और एक बार इस तरीके से बनाएंगे तो आप इसके दीवाने हो जाएंगे दोस्तों। इतनी टेस्टी चाय ये बनती है और बहुत ही झटपट से ये बनकर तैयार भी हो जाती है। तो फिर आइए देख लेते हैं आज की रेसिपी। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए यहाँ पर हम सबसे पहले लेंगे 1 कप पानी। मैं यहाँ पर 2 कप चाय बना रही हूँ, तो इसके लिए मैंने 1 कप पानी का यूज़ किया है। 1 चम्मच यहाँ पर चाय पत्ती ऐड कर लेंगे और इसको हम मीडियम फ्लेम पर अच्छे से उबलने देंगे। तो यहाँ पर हमारी चाय उबल रही है। इतने हम अदरक की तैयारी कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर थोड़ा सा अदरक जिसको मैंने कूट कर लिया था इसमें ऐड कर लिया है और इसको भी अच्छे से उबलने देंगे। जितनी चाय उबलेगी उतना ही अच्छा टेस्ट आएगा दोस्तों। इसी के साथ मैंने यहाँ पर कुछ खड़े मसाले लिए हैं। तो मैंने यहाँ पर 2 काली मिर्च लिए हैं, 1 हरी इलायची और 2 लौंग लिए हैं। इनको हम कूट लेंगे। तो मैंने यहाँ पर इन्हीं मसालों को कूट कर तैयार कर लिया है, इसको भी इसमें ऐड कर लेंगे। और इसी के साथ मैंने यहाँ पर 2 चम्मच गुड़ लिया है, जिसको मैंने इस तरीके से छोटा छोटा कट करके लिया है और इसको भी इसी में ऐड कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने सभी चीज़ों को उबाल लिया है और यहाँ पर हमारी सभी चीज़ें अच्छे से उबल चुकी हैं। अब हम इसमें दूध ऐड करेंगे। तो दूध को हमें ऐसे ही डायरेक्ट नहीं डालना है इसमें, वो मैं आपको बताऊँगी कि किस तरीके से डालना है हमें। तो हमें इसे एक साइड में रख देंगे और हमें इसे गर्म ही रखेंगे, ठंडा नहीं होने देंगे। तो यहाँ पर हम दोबारा से एक पैन लेंगे और उसमें ऐड कर लेंगे हम 1.5 कप दूध। तो मैंने यहाँ पर 1.5 कप दूध का यूज़ किया है। इसको अच्छे से बॉयल कर लेंगे। तो दूध को हमें ठंडा करके नहीं डालना चाय में। अगर आप गुड़ की चाय बना रहे हैं तो दूध को अच्छे से उबाल कर तब उसमें ऐड कीजिएगा, इससे आपकी चाय कभी भी नहीं फटेगी। तो यहाँ पर हमारे दूध में भी अच्छे से उबाल आ चुका है और दूध भी हमारा अच्छे से पक चुका है। तो इसको भी हम चाय के साथ ऐड कर लेंगे और इस तरीके से आप चाय बनाएंगे तो आपकी चाय कभी भी नहीं फटेगी और बहुत ही टेस्टी भी बनेगी। तो मैंने यहाँ पर दूध को इसमें ऐड कर लिया है। इसके बाद हम इसको इस तरीके से चलाएंगे। तो मैंने यहाँ पर इसे 2-3 मिनट के लिए और अच्छे से उबाल लिया है और यहाँ पर हमारी चाय बिल्कुल बनकर रेडी हो चुकी है और बहुत ही ज़्यादा माउथ वाटरिंग बनी है दोस्तों और बहुत ही गाढ़ी चाय बनकर तैयार हुई है। मैंने यहाँ पर 1.5 कप दूध लिया था 2 कप चाय के लिए 1 कप पानी। अगर आप कम दूध डालना चाहते हैं तो यहाँ पर 1.25 कप पानी और 1.25 कप दूध ले सकते हैं। इसके बाद मैंने इसे सर्व कर लिया और आप देख सकते हैं इसका फाइनल लुक कि हमारी चाय कितनी टेम्पटिंग लग रही है और कितनी ज़्यादा डिलीशियस बनकर तैयार हुई है। देखते ही पीने का मन कर रहा है ना दोस्तों। तो आप भी इस तरीके से अगर चाय को बनाएंगे तो इसके दीवाने हो जाओगे, मैं यकीन के साथ कह सकती हूँ। और अगर 1 कप चाय पिएंगे आप इस तरीके से बनाकर तो सर्दी जुकाम से भी आपको बहुत ही राहत मिलेगी और ये बहुत ही जल्दी भी बन जाती है। इसमें बनाने में ज़्यादा झंझट भी नहीं होता है और आपकी चाय भी इतनी ही परफेक्ट बनेगी और कभी भी फटेगी भी नहीं। तो आई होप कि दोस्तों आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई होगी। तो वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा। फिर मिलेंगे ऐसी एक न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग।